Hello friend, today we will see classification of boiler. Until now we have finished definition of boiler, requirements of boiler, construction of constructing terms of boiler and accessories and mounting of boiler. Today we will see how boiler can be classified. Okay, so there are several parameters on which boiler can be classified. So first of all, we will see horizontal, vertical or inclined boiler. So how boiler can be considered as horizontal or vertical? Okay, so depending upon the position of axis of boiler, boiler can be classified as horizontal or vertical or inclined. ठीक है, बॉयलर के एक्सिस की पोजीशन कैसी है इससे बॉयलर को हम क्लासिफाइड कर सकते हैं. अगर बॉयलर का एक्सिस हॉरिजॉन्टल है तो इट इज़ हॉरिजॉन्टल बॉयलर, अगर वो वर्टिकल है तो इट इज़ वर्टिकल बॉयलर, अगर इंक्लाइन है तो वो इंक्लाइन बॉयलर. ओके, अब दो चीज़ें जनरली वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल बॉयलर रहते हैं. ओके, तो इस बॉयलर का जो एक्सिस है वर्टिकल रहता है इसलिए वर्टिकल है, इसका हॉरिजॉन्टल रहता है. तो ये दोनों को भी अपने अपने एडवांटेज है. ओके, वर्टिकल बॉयलर को स्पेस कम लगता है, इट रिक्वायर लेस स्पेस. लेकिन अगर कुछ मेंटेनेंस का काम है या इंस्पेक्शन का है तो उसके जो पार्ट्स है वो इजीली एक्सेसिबल नहीं रहते. ओके, अब इसका उल्टा इधर है, अगर बॉयलर हॉरिजॉन्टल है तो उसको ज़्यादा स्पेस लगेगा, इट रिक्वायर लार्ज स्पेस. बट एट द सेम टाइम वो कम हाइट की वजह से होने से उसके सारे पार्ट्स इजीली एक्सेसिबल है. ओके, मतलब मेंटेनेंस करना है या कुछ रिपेयरिंग करना है या कुछ मॉनिटर करना है तो हॉरिजॉन्टल बॉयलर इजीली एक्सेसिबल है और वर्टिकल बॉयलर नहीं है, इजीली एक्सेसिबल नहीं है. लेकिन एट द सेम टाइम वर्टिकल बॉयलर रिक्वायर लेस स्पेस, हॉरिजॉन्टल बॉयलर रिक्वायर लार्ज स्पेस. तो ये बात आप ध्यान में रखो. आफ्टर दैट फायर ट्यूब बॉयलर एंड वाटर ट्यूब. सो कौन से क्राइटेरिया के ऊपर ये डिसाइड किया है वो आपको बताऊंगा मैं. बॉयलर में ट्यूब्स रहते हैं. ओके, अगर ट्यूब में वाटर है और ट्यूब के आजू बाजू में फायर है तो इट इज़ कॉल्ड फायर ट्यूब बॉयलर. If fire is inside boiler and water is surrounded that tube, then it is called fire tube boiler. Fire tube boiler. Paravare. Okay. If water is inside, then it is called water tube boiler. If fire is inside, then it is called fire tube boiler. Okay. Water tube boiler में tubes के अंदर water रहता है और जो fire रहती है वो surrounding रहती है. Fire tube boiler में fire अंदर रहती है tube में और वाटर सराउंडिंग करता है, सराउंडिंग में रहता है. ओके, नेक्स्ट इज एक्सटर्नली फायर्ड एंड इंटरनली फायर्ड. ओके, सो इफ कंबशन चेंबर इज इनसाइड द शेल देन इट इज कॉल्ड इंटरनली फायर्ड बॉयलर. अगर कंबशन चेंबर या फर्नेस शेल के बाहर है तो वो एक्सटर्नली फायर्ड बॉयलर. ओके, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, if the fire is outside the shell then it is called external fire. If furnace is located inside of the boiler shell then it is called internally fired boiler. Okay, matlab combustion chamber ya furnace agar andar hai to internally fired, agar wo bahar hai to externally fired. Similarly forced circulation and natural circulation. Okay, how water is circulating into the boiler, depending upon that boiler can be classified as forced circulation, natural circulation. Okay, agar water naturally flow raha hai boiler mein to it is called natural circulating boiler. Agar water naturally flow nahi ho raha hai, agar water is flowing with the help of any external device like motor or pump then it is called forced circulation boiler. Means hum water ko forcefully circulate kar rahe by using pump. Okay, so depending upon the circulation of water, boiler can be classified as forced circulation boiler and natural circulation boiler. Forced circulation boiler क्या है, हम water को forcefully circulate करते हैं by using pump. अगर वो natural flow होता है तो it is natural circulating boiler.
देन हाई प्रेशर एंड लो प्रेशर वाल्व। अगर जो स्टीम प्रोड्यूस हो रही है बॉयलर में इट इज़ हैविंग प्रेशर अबो 80 bar, देन इट इज़ कॉल्ड हाई प्रेशर बॉयलर। ओके, अगर जो स्टीम प्रोड्यूस हो रही है इफ़ इट इज़ बिलो 80 bar देन इट इज़ कॉल्ड लो प्रेशर बॉयलर। ओके, जनरली ऑल वाटर ट्यूब बॉयलर्स आर हाई प्रेशर बॉयलर एंड जनरली ऑल फायर ट्यूब बॉयलर्स आर लो प्रेशर बॉयलर। ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन दी मूवेबिलिटी। अगर बॉयलर मूव हो सकता है तो इट इज़ कॉल्ड पोर्टेबल बॉयलर, अगर नहीं हो सकता है तो इट इज़ कॉल्ड स्टेशनरी बॉयलर। जैसे कि लोकोमोटिव बॉयलर मूव हो सकता है एक जगह से, तो हम इसे पोर्टेबल बॉयलर बोल सकते हैं। ओके, अगर बाकी सब बॉयलर्स जो एक जगह खड़े रहते हैं वो स्टेशनरी बॉयलर है। नेक्स्ट इज सिंगल ट्यूब एंड मल्टी ट्यूब बॉयलर। डिपेंडिंग अपॉन दी हाउ मेनी ट्यूब्स वी आर यूजिंग, बॉयलर कैन बी क्लासिफाइड एज सिंगल ट्यूब एंड मल्टी ट्यूब। अगर एक ही ट्यूब यूज़ कर रहे हैं हम बॉयलर में सॉरी, तो वो है सिंगल ट्यूब बॉयलर। अगर एक से ज़्यादा ट्यूब यूज़ कर रहे हैं तो वो है मल्टी ट्यूब बॉयलर। ओके, तो ये हो गए डिटेल क्लासिफिकेशन ऑफ बॉयलर। एक बार फिर से मैं उसको रिपीट सॉरी सॉरी फिर से मैं उसको रिपीट करूँगा। देखिए, डिपेंडिंग अपॉन द पोजिशन ऑफ एक्सिस ऑफ बॉयलर, हॉरिजेंटल वर्टिकल इंक्लाइन। अगर एक्सिस हॉरिजेंटल है तो बॉयलर हॉरिजेंटल, अगर एक्सिस वर्टिकल है तो इट इज़ वर्टिकल बॉयलर सॉरी एक्सिस अगर वर्टिकल है तो इट इज़ वर्टिकल बॉयलर, एक्सिस अगर इंक्लाइंड है तो इट इज़ इंक्लाइन बॉयलर। जनरली हॉरिजेंटल वर्टिकल दो ही रहते हैं। अगर वर्टिकल बॉयलर है तो उसको कम जगह लगेगी लेकिन उसका मेंटेनेंस के लिए वो इजीली एक्सेसिबल नहीं है। अगर हॉरिजेंटल बॉयलर है तो ज़्यादा स्पेस लगेगा बट वो इजीली एक्सेसिबल है। ओके, नेक्स्ट इज़ वाटर ट्यूब बॉयलर, फायर ट्यूब बॉयलर। मतलब डिपेंडिंग अपॉन व्हाट इज इनसाइड द ट्यूब, बॉयलर कैन बी क्लासिफाइड एज फायर ट्यूब एंड वाटर ट्यूब। इफ़ वाटर इज इनसाइड द ट्यूब देन इट इज़ कॉल्ड वाटर ट्यूब, इफ़ फायर इज इनसाइड ट्यूब देन इट इज़ कॉल्ड फायर ट्यूब। नेक्स्ट, डिपेंडिंग अपॉन दी लोकेशन ऑफ फर्नेस और कंबशन चैम्बर, बॉयलर कैन बी क्लासिफाइड एज एक्सटर्नली फायर्ड इंटरनली फायर्ड। अगर फर्नेस या कंबशन चैम्बर शेल के अंदर है तो इट इज़ कॉल्ड इंटरनली फायर्ड, अगर वो शेल के बाहर है तो इट इज़ कॉल्ड एक्सटर्नली फायर्ड। क्लियर। नेक्स्ट, डिपेंडिंग अपॉन दी सर्कुलेशन ऑफ वाटर, बॉयलर कैन बी क्लासिफाइड एज फोर्स सर्कुलेटिंग एंड नेचुरल सर्कुलेटिंग बॉयलर। अगर वाटर फोर्सफुली सर्कुलेट हो रहा है बाय यूजिंग पंप, मतलब वो ऑटो नेचुरली सर्कुलेट नहीं हो सकता तो हमें पंप लगाना पड़ेगा। अगर हम उसे फोर्सफुली एक्सटर्नल डिवाइस यूज़ करके पंप जैसा सर्कुलेट कर रहे हैं तो वो है फोर सर्कुलेटिंग बॉयलर। अगर वाटर नेचुरली फ्लो हो रहा है बॉयलर में तो इट इज़ कॉल्ड नेचुरली सर्कुलेटिंग बॉयलर। ओके, नेक्स्ट इज हाई प्रेशर बॉयलर एंड लो प्रेशर बॉयलर। जो भी स्टीम बॉयलर में प्रोड्यूस हो रही है उसका प्रेशर अगर 80 bar के अबो है तो वो हाई प्रेशर है। अगर उसका जो भी स्टीम बॉयलर में प्रोड्यूस हो रही है उसका प्रेशर 80 bar से कम है तो वो लो प्रेशर। यहाँ पर एक बात ध्यान में रखिए, जनरली ऑल वाटर ट्यूब बॉयलर जो ये वाटर ट्यूब बॉयलर हैं जनरली ये हाई प्रेशर बॉयलर रहते हैं, और ये जो फायर ट्यूब बॉयलर है ना ये हमेशा लो प्रेशर बॉयलर रहते हैं। नेक्स्ट, डिपेंडिंग अपॉन दी मूवेबिलिटी, बॉयलर दो तरीके से क्लासीफाइड किया गया है, स्टेशनरी एंड पोर्टेबल। अगर वो एक जगह से हिल नहीं सकता है तो स्टेशनरी, ऑल अदर अपने जो सभी जो आपको मालूम है वो बॉयलर स्टेशनरी बॉयलर है। अगर वो मूव हो सकते हैं तो पोर्टेबल, जैसे कि लोकोमोटिव बॉयलर है। सिंगल ट्यूब मल्टी ट्यूब, डिपेंडिंग अपॉन दी हाउ मेनी ट्यूब्स वी आर यूजिंग इन बॉयलर। अगर बॉयलर में एक ही ट्यूब यूज़ करते हैं तो वो है सिंगल ट्यूब, अगर एक से ज़्यादा ट्यूब यूज़ हुआ है तो वो है मल्टी ट्यूब। ओके, तो ये हो गया क्लासिफिकेशन। जनरली अगर आप कोई भी एक बॉयलर लेते हो तो आप उसको इन सारे टर्म्स में क्लासीफाइड कर सकते हो। ओके, मतलब ये एक्स वाई जेड बॉयलर है। ओके, तो ये बॉयलर क्या रह सकता है, इट इज़ अगर वर्टिकल है, अगर वर्टिकल है तो वर्टिकल, इट इज़ अगर फायर वाटर ट्यूब है तो वाटर ट्यूब। मतलब हम ऐसे कह सकते हैं दिस इज़ वर्टिकल वाटर ट्यूब एक्सटर्नली फायर्ड नेचुरल सर्कुलेटिंग हाई प्रेशर स्टेशनरी मल्टी ट्यूब बॉयलर। मतलब ऐसे हम किसी एक बॉयलर को यहाँ पर क्लासिफाइड कर सकते हैं। ओके, अगर वो हॉरिजॉन्टल है तो हॉरिजॉन्टल बोलेंगे, अगर फायर ट्यूब है तो फायर ट्यूब बोलेंगे, अगर सिंगल ट्यूब है तो सिंगल ट्यूब। जैसे कि कोई बॉयलर रहेगा दूसरा, इट इज़ हॉरिजॉन्टल, अगर उस फायर ट्यूब उसका तो फायर ट्यूब, एक इंटरनली फायर, नेचुरल सर्कुलेटिंग, लो प्रेशर, स्टेशनरी,
सिंगल टू बॉयलर ऐसा, मतलब ऐसा इसे ये सभी बोलने की चीज़ है कि ये सभी हर है, ये एक, एक, एक किसी एक बॉयलर को अप्लाई कर सकते हैं, एक बॉयलर है, आप ये सभी पैरामीटर उसके ऊपर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। क्लियर? सो दूसरे इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें, सॉरी, डिफरेंस बिटवीन फायर ट्यूब एंड वाटर ट्यूब बॉयलर। तो कुछ पैरामीटर्स है जिसको हमें फायर ट्यूब और वाटर ट्यूब में डिफरेंशिएट करना है। ये पहले थ्योरी एग्जाम में बहुत आता था, अभी इसके ऊपर आपको एक एमसीक्यूज आ सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट है कि वो पोजीशन ऑफ वाटर एंड हॉट गैसेस, मतलब वाटर और हॉट गैसेस की पोजीशन से आप कैसे उसको डिफरेंशिएट करेंगे। तो फायर ट्यूब में क्या रहता है, फायर है मतलब हॉट गैसेस को फायर कंसिडर करते हैं, हॉट गैसेस है वो इनसाइड द ट्यूब रहते हैं, वाटर सराउंडिंग द ट्यूब रहते हैं फायर ट्यूब में। वाटर ट्यूब में ये जो वाटर है वो इनसाइड ट्यूब रहता है और हॉट गैसेस को सराउंडिंग करेंगे। देखिए, वाटर इनसाइड द ट्यूब एंड हॉट गैसेस आउटसाइड द ट्यूब, और इसमें हॉट गैसेस इनसाइड द ट्यूब एंड वाटर आउटसाइड द ट्यूब। क्लियर? अब मोड्स ऑफ फायरिंग है। जनरली जनरली ये जो फायर ट्यूब बॉयलर है वो इंटरनली फायर बॉयलर रहते हैं और वाटर ट्यूब है वो एक्सटर्नली फायर रहते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, ऑपरेटिंग प्रेशर। तो मैंने आपको जैसे पहले बोला फायर ट्यूब बॉयलर और वाटर ट्यूब बॉयलर, ये जनरली 16 बार तक प्रेशर वाली स्टीम प्रोड्यूस करता है, ये जनरली 100 बार तक। अब ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताना चाहूँगा। आप हमारे पास दो है, एक ये इसमें वाटर है और हॉट गैसेस सराउंडिंग है, और दूसरी केस इसमें हॉट गैसेस है, वाटर है सराउंडिंग में, वाटर है। अब अगर आप कंपेयर करेंगे इस केस में क्या है, ये केस में वाटर ट्यूब के अंदर है और फायर ट्यूब के बाहर है, और दूसरे केस में फायर ट्यूब के अंदर है और वाटर ट्यूब के बाहर है। तो इस केस में ये वाटर को ज़्यादा से ज़्यादा फायर मिलती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हीट मिलेगी वाटर को, तो इसका टेम्परेचर और प्रेशर दोनों भी ज़्यादा रहेगा। वाटर को हीट ज़्यादा मिल रही है क्योंकि वाटर से ज़्यादा फायर आउटसाइड दी ट्यूब है। ओके? लेकिन यहाँ पर फायर इनसाइड दी ट्यूब है, उससे ज़्यादा वाटर बाहर रहता है, तो बाहर का जो वाटर है उसको सिर्फ इतनी फायर मिलने वाली जितनी ट्यूब के अंदर है, बराबर। तो इसमें जो स्टीम प्रोड्यूस होगी उसका टेम्परेचर और प्रेशर कम रहेगा। समझ में आ गई बात? वाटर को वाटर कम है और ज़्यादा हीट सराउंड कर रही है, तो उसको ज़्यादा हीट मिलेगी और उसका टेम्परेचर प्रेशर ज़्यादा रहेगा। सिमिलरली फायर ट्यूब में लिमिटेड फायर है ट्यूब में, और बाहर ज़्यादा वाटर है, तो उस वाटर को उतनी हीट नहीं मिल पाती, तो जस्ट एफिशिएंट वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन उसका टेम्परेचर प्रेशर ज़्यादा नहीं रहता है। ओके? इसीलिए ये जनरली फायर ट्यूब बॉयलर जनरली लो प्रेशर बॉयलर रहते हैं, क्योंकि उससे जो स्टीम प्रोड्यूस होती है उसका टेम्परेचर और प्रेशर दोनों कम रहते हैं। और जनरली ये जो वाटर ट्यूब बॉयलर है इसके जो स्टीम प्रोड्यूस होंगी उसको उसका प्रेशर और टेम्परेचर दोनों ज़्यादा रहता है, तो जनरली हाई प्रेशर बॉयलर रहता है। क्लियर? ये पॉइंट यहाँ पर अच्छी तरह से क्लियर हुआ होगा। ठीक है, दूसरी चीज़, ये रेट ऑफ स्टीम कंजम्पशन, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, रेट ऑफ स्टीम जनरेशन प्रोडक्शन। तो कम हीट मिलने की वजह से ये लोअर हीट प्रोड्यूस करेगा, लोअर बोले तो कम मास वाली हीट प्रोड्यूस करेगा, कम मास, और ये ज़्यादा हीट, मतलब ये कम हीट प्रोड्यूस करेगा, ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। ऐसा क्यों होता है? इसका जवाब मैंने अभी अभी भी जो बोला था वही है, इससे कम मास स्टीम का जनरेट होगा क्योंकि हीट कम मिलती है, इससे ज़्यादा होगा। ओके? हायर हीट आपको यहाँ पर मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट, सुटेबिलिटी। ये लार्ज पावर प्लांट के लिए सुटेबल नहीं है। क्यों नहीं है? इसका आंसर वही है, और ये लार्ज पावर प्लांट के लिए सूट है। लार्ज पावर प्लांट मतलब जिसकी कैपेसिटी ज़्यादा रहती है, जैसे 1000 मेगावाट वगैरह वगैरह, जितनी कैपेसिटी ज़्यादा रहेगी बराबर उतनी टरबाइन को ज़्यादा प्रेशर की स्टीम भेजनी पड़ती है, ज़्यादा प्रेशर और टेम्परेचर की। ओके? कैपेसिटी ज़्यादा है तो इधर जो टरबाइन पे एक्सपांड होने वाली स्टीम है उसका प्रेशर और टेम्परेचर भी ज़्यादा चाहिए। ओके? तो अब ये फायर ट्यूब बॉयलर है, ये फायर ट्यूब बॉयलर है, यहाँ पे प्रेशर और टेम्परेचर कम रहता है, तो ये ज़्यादा पावर प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। तो जनरली जहाँ पर ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करनी पड़ती है वहाँ पर हम
वाटर ट्यूब बॉयलर यूज़ करते हैं, क्योंकि वाटर ट्यूब बॉयलर से हमें ज़्यादा प्रेशर और टेम्परेचर वाली स्टीम मिलने वाली है, जो फायर ट्यूब से नहीं मिलेगी। तो फायर ट्यूब कहाँ पर यूज़ करेंगे, जहाँ पर कैपेसिटी कम रहेंगी, 100 मेगावाट, 50 मेगावाट, 80 मेगावाट, 150 मेगावाट लाइट वेट या उससे कम। क्लियर। अब दूसरी चीज़ इसी से रिलेटेड है, रिस्क ऑफ बर्स्टिंग, बर्स्ट बोले तो फूटना। ओके, अब इसका प्रेशर ही कम है तो इसकी फटने की रिस्क कम रहेगी। देखो, इन्वॉल्व लेसर रिस्क ऑफ एक्सप्लोजन, जो फटने की चांसेस वो कम है क्योंकि फायर ट्यूब बॉयलर में प्रेशर ही कम है स्टीम का। वाटर ट्यूब बॉयलर में स्टीम का प्रेशर ज़्यादा है तो उसकी बर्स्ट होने की रिस्क भी ज़्यादा है। मतलब ये एक पॉइंट समझ में आ गया आपको, ये इंटरनली ये लोअर और हायर से, मतलब ये वाटर अंदर रहा तो ज़्यादा प्रेशर की स्टीम मिलती है, वाटर वाटर बाहर रहा, फायर अंदर रहा तो कम। तो इसकी इसके बेसिस पे आपको 3-4 जवाब मिल जाते हैं। अब दूसरी चीज़, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, इसी के ऊपर रहो, फ्लोर एरिया फॉर गिवन पावर आउटपुट, फायर ट्यूब के लिए पढ़ रहा हूँ, फॉर गिवन और पावर आउटपुट इट ऑक्यूपाइज मोर फ्लोर एरिया, फॉर गिवन आउटपुट इट ऑक्यूपाइज लेस। ये भी इसका आंसर ये लोअर और हायर में। ओके, अब देखिए दूसरी चीज़, हमें अगर ज़्यादा पावर प्लांट चाहिए, जो कैपेसिटी रहती है, स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन रहता है, मतलब एक यूनिट पावर बनाने के लिए कितना स्टीम कंज्यूम होगा, स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन 1/वर्क डन, पावर आउटपुट। ओके, तो जितनी ज़्यादा पावर रहेगी उतना कम स्टीम आपको लगता है। जितनी ज़्यादा पावर आउट प्रोड्यूस होगा उसके लिए आपको कम से कम स्टीम कंज्यूम होता है। तो ज़्यादा पावर पावर आउटपुट किसका रहेगा, कौन करके देगा, वाटर ट्यूब बॉयलर। तो वाटर ट्यूब में स्टीम कंजम्पशन कम रहेगा, मतलब कम मास लगेगा वो आउटपुट। समझो हमें 100 मेगावाट पावर प्रोड्यूस करनी है तो उसके लिए क्या, जो वाटर ट्यूब यूज़ करते उसका प्रेशर टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा तो कम मास लगेगा, लेस मास ऑफ स्टीम आपको लगेगी। ओके, लेकिन फायर ट्यूब यूज़ करेंगे उसका प्रेशर वगैरह कम रहता है तो ज़्यादा मास लगेगा, मोर मास ऑफ स्टीम इज़ रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस दिस 100 मेगावाट। मतलब गिवन आउटपुट के लिए आपको वाटर ट्यूब में कम स्टीम लग रही है, फायर ट्यूब में ज़्यादा स्टीम लगेगी। ये बात समझ में आ गई। तो कम अगर मास लगता है स्टीम का तो आपका बॉयलर का साइज़ भी छोटा हो जाएगा। तो आपका बॉयलर का साइज़ छोटा हो गया तो कंडेंसर का साइज भी छोटा हो जाएगा, बराबर। मतलब वहाँ पर आपको कम स्पेस लगेगा। देखिए यहाँ पर देखिए, फॉर अ गिवन पावर आउटपुट इट ऑक्यूपाइज लेस फ्लोर एरिया। अगर मास स्टीम का कम लग रहा है तो बॉयलर की साइज़ कम हो गई, बॉयलर की साइज़ कम हो गई तो कंडेंसर की हो गई, पंप की हो गई, तो उसके लिए कम जगह लगेगा। अगर फॉर गिवन आउटपुट अगर स्टीम ज़्यादा लग रही है, फायर ट्यूब यूज़ कर रहे हैं तो बॉयलर की साइज़ बढ़ेगी, बॉयलर की बढ़ेगी तो कंडेंसर की साइज़ बढ़ेगी, कंडेंसर की बढ़ेगी तो पंप की साइज़ बढ़ेगी। तो इस तरह से फॉर गिवन आउटपुट फायर ट्यूब को ज़्यादा एरिया लगेगा एज़ कम्पेयर टू वाटर ट्यूब। क्लियर। नेक्स्ट इज कंस्ट्रक्शन। इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो फायर ट्यूब का डिफिकल्ट रहता है, वाटर ट्यूब का सिंपल रहता है। नेक्स्ट ट्रांसपोर्टेशन, अगेन फायर ट्यूब का कंस्ट्रक्शन डिफिकल्ट होने की वजह से उसका ट्रांसपोर्टेशन भी डिफिकल्ट है एज़ कम्पेयर टू वाटर ट्यूब बॉयलर। नेक्स्ट शेल डायमीटर, फॉर अदर, जो मैंने अभी अभी एक्सप्लेन किया कि कम स्पेस लगता है वगैरह, ये वाला पॉइंट इसी से रिलेटेड है। शेल डायमीटर मतलब वो आउटसाइड जो था बॉयलर का, तो जिसका ज़्यादा साइज है उसका डायमीटर भी ज़्यादा रहेगा। तो फायर ट्यूब के लिए आपको बॉयलर बड़ा लगता है गिवन आउटपुट एज़ कम्पेयर टू वाटर ट्यूब। मतलब सेम पावर आउटपुट के लिए अगर आप फायर ट्यूब यूज़ करते हो तो बड़ा बॉयलर लगेगा, अगर वाटर ट्यूब यूज़ करते हो तो छोटा बॉयलर लगेगा। तो बड़ा डायमीटर किसको लिए लगेगा, बड़े बॉयलर के लिए जो फायर ट्यूब का है, छोटा किसके लिए लगेगा, वाटर ट्यूब के लिए। ओके, चांसेस ऑफ एक्सप्लोजन, ये रिपीट हो गया, बस्टिंग और एक्सप्लोजन एक ही है। ट्रीटमेंट ऑफ वाटर, अब दूसरी चीज़, वाटर ट्यूब के अंदर फ्लो होता है, अगर वो हार्ड है तो क्या वाटर के अंदर की इम्प्योरिटीज ट्यूब के इनर सरफेस पे जम जाएगी और स्केल फॉर्म होगा। स्केल फॉर्म होगा तो वो स्केल बाहर की हीट को अंदर नहीं आने देगा, बराबर। तो ओवर हीटिंग वजह से ट्यूब्स खराब हो जाएंगे। तो ये नहीं होने के लिए वाटर ट्रीटमेंट वाला चाहिए, उसमें हार्डनेस, उसका हार्डनेस कम चाहिए, इम्प्योरिटीज़ कम चाहिए। और जो अपना ये फायर ट्यूब वाला है, अंदर फायर रहती है तो बाहर कैसा भी वाटर रहा तो चलता है। तो फायर ट्यूब के लिए ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, वाटर ट्यूब के लिए ट्रीटमेंट की ज़रूरत है।
एक्सेसिबिलिटी ऑफ वेरियस पार्ट, मतलब हम इजीली पहुंचना चाहिए वहाँ पे, तो जनरली फायर ट्यूब के जो पार्ट्स है वो इजीली एक्सेसिबल नहीं रहते, वाटर ट्यूब के इजीली एक्सेसिबल रहते। लास्ट है रिक्वायरमेंट ऑफ स्किल, जो फायर ट्यूब के लिए लेस स्किल रिक्वायर है वर्कर, और वाटर ट्यूब के लिए स्किलफुल लेबर आपको लगता है। अभी मैंने जो एक्सप्लेन किया दोनों के बीच के डिफरेंस, इसके ऊपर भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप जो जो मैंने आपको पढ़ा है उतना भी आपने अगर आप बुक में पढ़ा तो इट इज़ मोर देन सफिशियंट। अगर कोई डाउट रहा तो आप मुझे कभी भी पूछ सकते हो। थैंक यू।